ए चलो टीम पढ़ते चलो आ जाओ आ जाओ आ जाओ। रुको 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 मेरे मामा का लड़का भी खेलेगा आज अपने साथ। ये दादर से है और पता है ये शिवाजी पार्क में क्रिकेट कोचिंग को जाता है। ये मेरी टीम है। अरे हाँ। वैसे तुम लोग कौन से बॉल से खेलते हो? सॉफ्ट टेनिस, हार्ड टेनिस, रबड़ी बॉल। अच्छा रबड़ी बॉल। और तुम लोग का 6 और 4 किधर है? वो ब्लू गाड़ी के आगे। वो तुम लोग का 6 और 4 है। मेरे को 1D 2D लगा था। आराम से। एक काम करो, सब लोग स्लिप पे आ जाओ सब लोग स्लिप पे आ जाओ, नहीं मारे गए। चलो चल। अंडर आर्म खेल रहे हैं। अंडर आर्म? हाँ। अरे क्या यार अंडर आर्म, देख चल।